करम परिकर्मा निस्वत उमर जात प्यारी सुपने निस दिन पियो जपता लाल कदम न छोड़े मोमिन जाकी असला कनि सबता माग लई प्यारे उमरा ये जोर बज के बखाता लाल पाँव तली छोड़े क्यों मोमिना जाकी असला कनि सबता निस दिन छोड़े ना मोमिना सुपने या सोबाता सो क्यों छोड़े बेसक जागे जाके असला कनि सबता जब उड़ी निदा असला की हक देखे वह जागृता सुख लेती खेल कार समय जाकी असला कनि सबता दीजे पर कर्मा रस की मोमिन दिल न सखाता सुते भी कदम न छोड़ई जाकी असला कनि सबता सुख आगू रस द्वार के कई विध खेल कराता सो क्यों छोड़े चरण हक के जाकी असला कनि सबता के सुपने में कुर्बानियां ऐसे मोमिन अलमास्ता सुते भी कदम न छोड़ई जाकी असला कनि सबता सुपने कदम पकड़ के ता पर अपना आप वाराता हक करे सुरा करो इनको जाकी असला कनि सबता लेवे सुख बागन मोलन में मलार में बरसारोता ये रुए क्यों छोड़े चरण सुपाने जाकी असला कनि सबता रुए खेले मलार बन में अकादी की शोभाता ये क्यों छोड़े चरण मोमिना जाकी असला कनि सबता मोमिना बसे अरस बन में ऊपर छाया में बरसाता सो क्यों रह न पाओ बिना जाकी असला कनि सबता रुए मलार अरस बाग में ऊपर शरणिया कर जाता रुए सुपने पाऊ न छोड़ई जाकी असला कनि सबता रुए खेले अकादी सुबन में नूर बिजलियां चमकाता सो क्यों रहा कदम बिना जाकी असला कनि सबता हक खिलौने कई खिलावही कई मुरकाला पुराता सो क्यों छोड़े पाँव के जाकी असला कनि सबता रुए खेले अर्थ के बाग में कई पशु पंखी खिलावता सो क्यों रहा कदम बिना जाकी असला कनि सबता रुए सुपने दुनि को न लागही जाको मुर्दार कई अजराता ये आक कदम क्यों छोड़ही जाकी असला कनि सबता ये रुया का दिसांगा बिर बिर बान बिलसाता ये क्यों छोड़े कदम मोमिना जाकी असला कनि सबता खेलने वाली सातों घात की हक प्रेम सुराई पिलावता रुए सुपने न छोड़े कदम को जाकी असला कनि सबता रुए शराब सुराई का पैदर पे पीवता बेहोश हुए न छोड़े कदम जाकी असला कनि सबता चूल्हे पुल मोल साम सामी जल बीच मोल जलकाता रुया का कदम क्यों छोड़ई जाकी असला कनि सबता रुए रामे किनारे जोए के हकादी रुए जिलाता सो सुपने कदम न छोड़ई जाकी असला कनि सबता हकादी रुए पात पर मन चाहे श्रृंगार साजता रुया का कदम क्यों छोड़ई जाकी असला कनि सबता रुए मिलावार सबाग में देखो कि न भी रहे शोभिता रुया का कदम क्यों छोड़ई जाकी असला कनि सबता पशु पंखी बोले न समय कई विलबान गुंजाता रुए सुपने कदम न छोड़ई जाकी असला कनि सबता बिद बिद के कुंजबान में अकरुए केल कराता सो क्यों छोड़े न कदम को जाकी असला कनि सबता बत पिपल की चौकियां हकादी रुए चाता
रुए सुपने कदम न छोड़ई जाकी असला का निसबाता ताल पाल बन गिरदवाए ऊपर कई मोल दिखाता सो क्यों छोड़े कदम को जाकी असला का निसबाता शोभा चारों गात की जित जो औज मिलाता रुए सुपने कदम न छोड़ई जाकी असला का निसबाता ये जो कह मेरा वो काटों पर सोबीता अक कदम आयर देरू के जाकी असला का निसबाता खेल को सर के बाग में रुए मनदारी झुलाता अकतर न सुपन न छोड़ई जाकी असला का निसबाता रुए खेले ताप के गुराज में जाए जरो को बैठाता सो क्यों रहा का कदम बिना जाकी असला का निसबाता खेले और साउद ताप मिने हक बेले चांदनी चढ़ाता रुए क्यों रहे न कदम बिना जाकी असला का निसबाता नेरे मोल दापिया जल चक्राव ज्यों चलाता मोमिना का कदम क्यों छोड़ई जाकी असला का निसबाता कई मोला मानिक पहाड़ में हिसाब मनाओता ये मोमिन कदम क्यों छोड़ई जाकी असला का निसबाता कई ताला नेरे मानिक पर तिगई डोलो चादर गिराता ये कदम मोमिन क्यों छोड़ई जाकी असला का निसबाता कई बातों नेरे बान में सागर निकसा मिलाता मोमिन खेले कदम पकड़ के जाकी असला का निसबाता कई बड़े मोल किनारे सागरों कई मोल ताप दलकाता ये मोमिन कदम सुगले वही जाकी असला का निसबाता आगू बड़ा चौगान बन बिना जुब कई दुल्हन तो जुगाता आगू बड़ा चौगान बन बिना जुब कई दुल्हन तो जुगाता मोमिन दौड़ के कदम पकड़े जाकी असला का निसबाता अकादी रुए इन चौगान में कई पशुओं की दड़ावता मोमिन लेवे सुख कदमो जाकी असला का निसबाता कहाँ कहूँ बाग और सका जिद कई रंग पुला फूलाता रुए क्यों रहा का कदम बिना जाकी असला का निसबाता रुए खेले फूल बाग में कई सुख कई खुशबोए रस बेकाता रुए खेले फूल बाग में कई खुशबोए रस बेकाता सो क्यों रहा का कदम बिना जाकी असला का निसबाता बिद बिद की बन छात्रियां जड़ाव चंद्रा ज्यों तलकाता एक कदम सुख सुपने ले वही जाकी असला का निसबाता इन बाग तले जो बाग है ये क्यों कहे सिफाता ये मोमिन कदम क्यों छोड़ई जाकी असला का निसबाता मोर चकोर महीना कोयली कई विरमन तो काता रुए कदम सुख सुपने ले वही जाकी असला का निसबाता जो खेले जीले चे बचे चल पुआरे उछलाता सो क्यों रहा का कदम बिना जाकी असला का निसबाता रुए खेल लाल चबूतरे कई रंगवाती जुमाता सो क्यों रहा हक कदम बिना जाकी असला का निसबाता कई बाग चीते दीपे केसरी बोले कूदे घर जाता रो क्यों रहा कदम बिना जाकी असला का निसबाता कई विध बाजे बजा वही इत बांदर नत नाचाता रुए सुपने कदम न छोड़ई जाकी असला का निसबाता कई बड़े पशु पंग्यारा सके कई उड़े केले कुदाता रुए क्यों रहा का चरण बिना जाकी असला का निसबाता कई विदाइयों मधुवन में सुगले बेच चाहता सो क्यों रहा अक कदम बिना जाकी असला का निसबाता बड़े मोल जो पहाड़ से इधर में खेले के जुआता यूं सुपने कदम न छोड़ई जाकी असला का निसबाता चार मोल बड़े थम जो सो पर जाए मिलाता रुए तो सुख कदम ले वही जाकी असला का निसबाता हजारा से जित गिर दबाए बित मोल बड़े विराजाता इधर ये सुख लेवे चरण का जाकी असल निसबाता पहाड़ पुखराजी मोल में सुख चांदनी लेवाता
सो क्यों राहे हक कदम बिना झांकी असला कनि सबता अति बड़े चार द्वार चांदनी कयाती अलग आवता चरण छूते न खावन के झांकी असला कनि सबता बड़े पशु पंखी न चांदनी हकाडी मोला लेता रे ये चरण क्यों छोड़ई झांकी असला कनि सबता हाथी बाघ चीते दीपे केसरी कोई जाते गिन न सकाता अक कदम रुए क्यों छोड़ई झांकी असला कनि सबता ए निपता बड़ा मोला चांदनी इत कई मिलावे मिलाता रे न छोड़े अक कदम को झांकी असला कनि सबता बड़े चार द्वार चबूतरों क्यों कहूँ देला न सिपाता ये सुख लेवे मोमिन कदम झांकी असला कनि सबता ये अति ऊंचे मोल बीच के अक सुख आकाश देवता रे ये कदम क्यों छोड़ई झांकी असला कनि सबता अकांदी रुए बैठे मोल में इन गुरुजों सुख को गिनाता ये कदम सुख मोमिन जानई झांकी असला कनि सबता सुख लेत ताल मूल जोए के कई विध केल कराता रुए क्यों छोड़े चरण को झांकी असला कनि सबता मोल बड़े ताल ऊपर रुए सुख लेवे अक्क सुईता ए क्यों छोड़े कदम को झांकी असला कनि सबता दोनों तरफ मोल के आगो जीत दरकाता सो क्यों छोड़े कदम सुपने झांकी असला कनि सबता गाँव किनारे गुर्जा डोए बिच सोले चादर उतराता सो क्यों रहे हक कदम बिना झांकी असला कनि सबता ऊपर चादर मोल जो बिच पड़े देला न देखाता दोनों तरफों कदम सुखले वही झांकी असला कनि सबता आज बीच में कुंद जो जिद चादरों दलत निगाह गिराता वे छोड़े ना कदम सुपने झांकी असला कनि सबता आज बीच में कुंद जो जिद चादर दल गिराता वे छोड़े ना कदम सुपने झांकी असला कनि सबता तले ताल बन बांगले जल चक्राव जो चलाता रे सुपने कदम न छोड़ई झांकी असला कनि सबता कई फुआरे मुख जानवरों जल तीर जो छूताता क्यों बुले सुख कदम के झांकी असला कनि सबता ए जंजीरे जल की अद्भुत शोभा लेवता क्यों छोड़े कदम मोमिना झांकी असला कनि सबता उलंग जात कैचे बतों जल सामी जात आवता इदा कदम सुखा मोमिन ले वही झांकी असला कनि सबता जलावे जाए ऊपर से करे आका दिलवे खिलाता ये सुख क्यों छूते कदम के झांकी असला कनि सबता गिरदवाए बड़े द्वार मेरा भी ये मोलन शोभा लेवता इत के ले रुए कदम तले झांकी असला कनि सबता इता ताल तले बन छाया मिने रुए बीच बगिन जमाल पता ये सुपने कदम न छोड़ई झांकी असला कनि सबता खेती चक्राव से बाहर जो ये तले चबूतरे निकसाता वे केला तले कदम के झांकी असला कनि सबता जो ये चौतरे कुंड पर ऊपर बन जो माता एक कदम सुख मोमिन ले वही झांकी असला कनि सबता जमुना जल दापी तली ए बैठक शोभा तंता ये सुपने कदम न छोड़ई झांकी असला कनि सबता दो किनारे दापिला आगो जल जोए कुलाता रुए क्यों रहे न कदम बिना झांकी असला कनि सबता एक मोल एक चबूतरा जाए जोए पुल तले मिलाता रुए कदम क्यों छोड़ई झांकी असला कनि सबता जोए तचे मरो रसीदी चली और सागु शोभा सराता रुए क्यों छोड़े न कदम को झांकी असला कनि सबता दो पुल के बीच में बड़ी सातों घाट सिपाता बड़े के न कदम तले झांकी हमला कनि सबता नुरा और नुरत जलना और साम सामी जल काटा एरुए कदम न बोले सुपने झांकी असला कनि सबता
ढों दरबार की रोशनी अमर नूर बराता रुए कदम न भूले सुपने जाके असला का निसबाता अरसा जमीन नूरा पार है इतके बासी बड़े बकाता मामत रुया का जात है जाके आका कदम निसबाता जाकी आका कदम निसबाता अरसा जमीन नूरा अपार है इतके बासी बड़े बखाता श्री मामत रुया का जात है जाकी आका कदम निसबाता जाकी आका कदम निसबाता चौपाई 84 प्रकरण 8 चौपाई 527। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। श्री तारतम सागर श्री श्रृंगार ग्रंथ को 8वां प्रकरण कदम परिक्रमा निस्बत को हिंदी सरलार्थ। इस स्वप्नवर जगत में भी अनुरागिनी आत्माओं का जीवन अपने प्रियतम धनी के नाम स्मरण में ही व्यतीत हो जाता है। ये ब्रह्मात्माएं अपने प्रियतम धनी के लालिमा युक्त चरणों को छोड़ती ही नहीं है, क्योंकि इनका मूल संबंध इन्हीं धामधनी से है। इन ब्रह्मात्माओं ने प्रेम संवाद के समय धामधनी से नश्वर जगत का जीवन मांगा था, इसीलिए अब धामधनी की ये अंगनाएं उनके लालिमा युक्त चरण तल को कैसे छोड़ सकती हैं। ये ब्रह्मात्माएं नींद में हो अथवा स्वप्न अवस्था में हो, किंतु अपने प्रियतम धनी के चरण कमलों को अहर्निश नहीं छोड़ती हैं, तो फिर वे जागृत अवस्था में निश्चय ही इन चरणों को कैसे छोड़ सकेंगी, क्योंकि इनका मूल संबंध स्वयं अक्षरातीत धनी से है। जब परात्मा पर पड़ा हुआ अज्ञान का आवरण दूर हो जाएगा, तब वह जागृत होकर श्री राजा जी के स्वरूप का दर्शन करेंगी एवं परम धाम में होते हुए भी नश्वर जगत के सुखों का अनुभव करेंगी, क्योंकि इसका मूल संबंध स्वयं अक्षरातीत से है। ये ब्रह्मात्माएं सर्वदा धामधनी की ही परिक्रमा करती हैं। इनका हृदय अत्यंत सुकोमल है। स्वप्न में भी ये अपने धनी के चरणों को नहीं छोड़ती हैं, क्योंकि इनका मूल संबंध धामधनी से ही है। रंग भवन के मुख्य द्वार के सम्मुख चांदनी चौक में किस प्रकार विभिन्न लीलाएं होती हैं, इनको याद करते हुए ब्रह्मात्माएं धामधनी के चरणों को नहीं छोड़ती हैं। ब्रह्मात्माएं ऐसे प्रेम दीवानी हैं कि वे स्वप्न में भी अपने जीवन की आहुति दे सकती हैं। वे तो नींद में भी धामधनी के चरणों को नहीं छोड़ती हैं, क्योंकि इनका मूल संबंध ही श्री राजा जी से है। इस स्वप्नवत जगत में भी धामधनी के चरणों को ग्रहण कर ये ब्रह्मात्माएं उन पर समर्पित हो जाती हैं। इसीलिए श्री राजा जी इनको प्रतिष्ठा प्रदान करते हैं, क्योंकि इनका संबंध भी उन्हीं से है। ये ब्रह्मात्माएं वर्षा ऋतु में भी परम धाम के वन, उपवन तथा महलों में अपार सुख प्राप्त करती हैं। इसीलिए धामधनी की ये अंगनाएं इस स्वप्नवत जगत में भी उनके चरणों को नहीं छोड़ती हैं। ये आत्माएं वर्षा ऋतु में भी श्री राजा जी तथा श्यामा जी के साथ वन में खेलती हैं। इसीलिए उनकी अंगरूपा ये ब्रह्मा आत्माएं उनके चरणों को कैसे छोड़ सकती हैं। जब ये ब्रह्मा आत्माएं वन उपवन में लीलाएं करती हैं, उस समय वहाँ पर उनकी इच्छा अनुसार वर्षा होती है। श्री राजा जी के ये अंगनाएं उनके चरणों के बिना इस जगत में कैसे रह सकती हैं। जब ये ब्रह्मा आत्माएं वर्षा ऋतु में वन उपवन में लीला करती हैं, उस समय आकाश में बादल गर्जना करते हैं। इन लीलाओं को याद करने वाली ये ब्रह्मात्माएं इस स्वप्नवत जगत में अपने धामधनी के चरणों को कैसे छोड़ सकती हैं। जब ये श्री राजा जी तथा श्यामा जी के साथ वन में लीलाएं करती हैं, उस समय आकाश में बिजली चमकती हैं। ऐसे लीलाओं का स्मरण करती हुई धामधनी के ये अंगनाएं उनके चरणों को कैसे छोड़ सकती हैं।
श्री राजा जी इन वन उपवन में पशु पंछियों को विभिन्न प्रकार की क्रीड़ाओं के लिए प्रेरित करते हैं। यहाँ पर अनेक मयूर भी अपनी कला का प्रदर्शन करते हैं। ऐसे अनुपम दृश्य को स्मरण करती हुई ये ब्रह्मात्माएं अपने धनी के चरणों को कैसे छोड़ सकती हैं। परम धाम के वन उपवनों में ब्रह्मात्माएं स्वयं क्रीड़ा करती हुई पशु पंछियों को भी विभिन्न प्रकार की क्रीड़ाएं कराती हैं। ऐसी धामधनी की अंगनाएं इस जगत में आकर उनके चरणों को कैसे भूल जाएंगी। ये ब्रह्मात्माएं स्वप्न में भी इस जगत के प्रभाव में नहीं बहती हैं, जिसको रसूल मोहम्मद ने मृत्यु तुल्य कहा है। ऐसे धनी की अंगनाएं उनके चरणों को कैसे छोड़ सकती हैं। ये ब्रह्मात्माएं श्री राजा जी के साथ ब्रह्म धाम के विभिन्न वनों में विलास करती हैं। ऐसी ब्रह्मात्माएं इस जगत में आकर अपने धनी के चरणों को कैसे भूल सकती हैं। ये तो ब्रह्म धाम के सातों घाटों में क्रीड़ा करने वाली हैं। स्वयं श्री राजा जी अपने हृदय रूपी प्रेम पात्र से इन्हें प्रेम सुधा का पान करवाते हैं। ऐसी ये ब्रह्मात्माएं इस स्वप्नवत जगत में आकर अपने धनी के चरणों को अवश्य नहीं भूलेंगी। ये ब्रह्मात्माएं श्री राजा जी के हृदय रूपी प्रेम पात्र से अहर्निश प्रेम सुधा का पान करती हैं। ऐसी ब्रह्मात्माएं मूर्छित अवस्था में भी अपने धनी के चरणों को नहीं भूल सकती। ब्रह्मात्माएं श्री यमुना जी के दोनों पुल महलों में लगे हुए झूलों में झूलती हैं। इन सुंदर प्रासादों का प्रतिबिंब जल में प्रतिबिंबित होता है। ऐसे दिव्य लीला का आनंद लेने वाली ब्रह्मात्माएं अपने धनी के चरणों को कैसे भूल सकती हैं। ये ब्रह्मात्माएं श्री यमुना जी के तट पर विभिन्न प्रकार की लीलाएं करती हुई श्री राजश्यामा जी के साथ जल क्रीड़ा करती हैं। इस स्वप्नवत जगत में आकर ये अपने धनी के चरणों को अवश्य नहीं भूलेंगी। जल क्रीड़ा के बाद श्री राजश्यामा जी तथा ब्रह्मात्माएं पाद घाट में बैठकर इच्छा अनुसार श्रृंगार सजाते हैं। धामधनी की ऐसी अंगनाएं इस जगत में आकर अपने धनी के चरणों को कैसे छोड़ सकती हैं। परम धाम के वन उपवनों में ब्रह्मात्माओं का मिलन कितना शोभायुक्त होता है। ऐसी ब्रह्मात्माएं अपने धनी के चरणों को कैसे छोड़ सकती हैं, जिनका संबंध ही स्वयं धामधनी से है। इस समय वन में पशु पंछी कलरव करते हैं। उनकी ध्वनि पूरे वन में गूंजती है। इस लीला का आनंद लेने वाले ब्रह्मात्माएं स्वप्न में भी अपने धनी के चरणों को नहीं छोड़ेंगी। ये ब्रह्मात्माएं कुंजवन में श्री राजा जी के साथ विभिन्न प्रकार की लीलाएं करती हैं। ऐसी आत्माएं अपने धनी के चरणों को कैसे छोड़ सकेंगी। बट पीपल की चौकी के ऊपर लगे हुए झूलों में श्री राजा जी, श्यामा जी तथा ब्रह्म आत्माएं झूलते हुए आनंदमय लीला करते हैं। इस लीला का आनंद लेने वाली आत्माएं स्वप्न में भी अपने धनी के चरणों को नहीं छोड़ती हैं। हौज कौसर ताल की पाल के चारों ओर वन प्रदेश सुशोभित हैं। वहाँ पर विभिन्न प्रकार के प्रासाद शोभायुक्त हैं। यहाँ के आनंद का अनुभव करने वाली आत्माएं अपने धनी के चरणों को कैसे छोड़ सकती हैं। जहाँ पर यमुना जी हौज कौसर ताल में मिलती हैं, वहाँ पर स्थित चारों घाटों की शोभा अद्वितीय है। इसका आनंद लेने वाली ब्रह्मात्माएं स्वप्न में भी धामधनी के चरणों को नहीं छोड़ सकती हैं। चारों घाटों पर सुंदर तोरण कमान सुशोभित हैं। इस अनुपम शोभा को देखने वाली ब्रह्मात्माओं के हृदय में धामधनी के चरण कमल अंकित हैं, क्योंकि इनका संबंध श्री राजा जी से है। हौज कौसर ताल के तट पर स्थित उपवन में वृक्षों की शाखाओं पर झूलती हुई ब्रह्मात्माएं आनंद का अनुभव करती हैं। इस आनंद को याद करती हुई
वे धामधनी के श्री चरणों को स्वप्न में भी नहीं छोड़ती हैं। और कोसर ताल के मध्य द्वीप पर स्थित प्रासादों तापू महल के गुर्जों में खेलती हुई ये ब्रह्मात्माएं चरोके में जाकर बैठ जाती हैं। इन लीलाओं का आनंद लेने वाली धामधनी की ये अंगनाएं अपने धनी के चरणों के बिना कैसे रह सकेंगी। हौज कौसर ताल के मध्य स्थित दीप प्रासाद अथवा तापू महल की छत पर धामधनी के साथ आनंदमय लीलाएं करने वाली ये ब्रह्मात्माएं इस जगत में आकर उनके चरणों के बिना कैसे रह सकती हैं। जबरों की नहरों में प्रासादों के अंदर थक्का हुआ जल चक्राकार होकर प्रवाहित होता है। इस अनुपम शोभा को देखने वाली ब्रह्मात्माएं अपने धनी के चरणों को कैसे छोड़ सकती हैं। मानिक पर्वत में अनेक प्रासाद सुशोभित हैं, जिनकी गणना नहीं हो सकती हैं। इन प्रासादों का आनंद लेने वाली ब्रह्मात्माएं धामधनी के चरणों को कैसे छोड़ सकती हैं। मानिक पर्वत में अनेक प्रकार के ताल, नहरें, झूले तथा गिरती हुई जलधाराएं सुशोभित हैं। इस दृश्य का सुख प्राप्त करने वाली ब्रह्मात्माएं धामधनी के चरणों को कैसे भूल सकती हैं। मानिक पर्वत से आगे वन की असंख्य नहरें हैं। उनमें बहता हुआ जल सागरों में जाकर समाहित होता है। यहाँ पर ब्रह्मात्माएं श्री राजा जी के चरणों को ग्रहण करती हुई विभिन्न प्रकार की क्रियाएं करती हैं, क्योंकि उनका संबंध स्वयं श्री राजा जी से है। सागरों के तट पर विशाल प्रासाद, बड़ी रंग की हवेलियां सुशोभित हैं तथा सागरों के मध्य भाग में अनेक द्वीप महल सुशोभित हैं। यहाँ पर ब्रह्मात्माएं श्री भजन गरे संसारै तरिन्छ, संसारै तरिन्छ, नगरे मानकैमा परिन्छ। भजन गराउन, भजन गराउन, भजन गरेर पार तराउन, भजन गरेर पार तराउन। भजन गरे संसारै तरिन्छ, संसारै तरिन्छ, नगरे मानकैमा परिन्छ। भजन गराउन, सबले भजन गराउन, हाम्रा कृष्ण को भजन गराउन, प्यारा कृष्ण को भजन गराउन, प्यारा कृष्ण को भजन गराउन, प्यारा कृष्ण को भजन गराउन। हो भजन गर्न केही छैन गाह्रो, केही छैन गाह्रो, केही छैन गाह्रो। मनै मले गरे नि भइहाल्यो, मनै मले गरे नि भइहाल्यो। भजन गराउन, भजन गराउन, भजन गरेर पार तराउन, भजन गरेर पार तराउन। भजन गर्न केही छैन गाह्रो, केही छैन गाह्रो। मनै मले गरे नि भइहाल्यो। भजन गराउन, भजन गरेर पार तराउन, भजन गरेर। अल्छी नै हो भजनमा बाधा, भजनमा बाधा। अल्छी त्यागी जपाउन श्री राजा, अल्छी त्यागी जपाउन श्री राजा। भजन गराउन, भजन गराउन, भजन गरेर पार तराउन, भजन गरेर पार तराउन। हो भजन गरे संसारै तरिन्छ, संसारै तरिन्छ, नत्र भने नरकैमा परिन्छ, नत्र भने नरकैमा परिन्छ। भजन गराउन, भजन गराउन, भजन गरेर पार तराउन, भजन गरेर पार तराउन। ओहो भजन गरौँ श्री राज श्यामाको, श्री राज श्यामाको।
राज श्याम को भजन गरौन सबले भजन गरौन श्री राज श्याम को भजन गरौन प्यारा कृष्ण को भजन गरौन प्यारा कृष्ण को भजन गरौन भजन गरौं श्री राधा प्यारी श्री राधा प्यारी भजन थालौ मन बुद्धि सपारी भजन थालौ मन बुद्धि सपारी भजन गरौन प्यारा कृष्ण को भजन गरौन प्यारा कृष्ण को भजन गरौन प्यारा कृष्ण को भजन गरौन हो भजन गरे संसारै तरिन्छ नत्र भने नरकैमा परिन्छ भजन गरौन प्यारा कृष्ण को भजन गरौन प्यारा कृष्ण को भजन गरौन कृष्ण को भजन गरौन हो भजन गरौन हो भजन गरौन बोलो कृष्ण कन्हैया लाल की सदगुरु महाराज की प्राणनाथ प्यारे की जय। झूठे झूठ पूजत ढूंढे अव्वल आखिर लग तो हक ना काहूं पायत कया उतरते हक ने अलस्तो बेरब तुम अलस्तो बेरब तुम
कृष्ण कन्हैया लाल की जय। माछ मछली खात सूर पान सो करे हेत, ते नर नरक जाएंगे माता पिता समेत, ते नर नरक जाएंगे माता पिता समेत। कृष्ण कन्हैया लाल की जय। वृंदावन को पाखमा बांसुरी को भाखमा, हाँ मिलाई डाकेरा, हाँ मिलाई डाकेरा, रामत खेलौ हासेरा, रामत खेलौ हासेरा। वृंदावन को पाखमा बांसुरी को भाखमा, हाँ मिलाई डाकेरा, हो हाँ मिलाई डाकेरा, रामत खेलौ हासेरा, रामत खेलौ हासेरा। मथुरा मा सखी सबै, मथुरा मा सखी सबै, गोरस बेच्न जान्थे, गोरस बेच्न जान्थे, कृष्ण तिमी बाटो छेकी लुकी लुकी खान्थ्यौ, कृष्ण तिमी बाटो छेकी लुकी लुकी खान्थ्यौ। अहिले जस्तो लागेर